शुरू करता हूँ उसका नाम लेकर जो तमाम कायनात का मालिक है और जिसके कब्ज़े कुदरत में ज़मीन और आसमान और चांद सितारे तमाम कायनात ज़र्रा ज़र्रा जिसके कब्ज़े कुदरत में है। आजकल मौसम सरमा चल रहा है, यानी सर्द ऋतु, सर्दी का मौसम है, जाड़े का मौसम है। बच्चों को, बड़ों को खांसी का आर्जा हो रहा है। इक्सीर सुआल सदर कंपनी का एक सिरप आता है, शरबत इक्सीर सुआल, नाम नोट कर लेंगे। शरबत इक्सीर सुआल और लऊक सपिस्ता, लऊक सपिस्ता ये हमदर्द का आता है। ये दोनों को ले लें, आधी चम्मच सुबह शाम, दो दो तीन तीन ढक्कन दिन में 3 बार इक्सीर सुआल के लेंगे और इंशाल्लाह खांसी आपकी दूर हो जाएगी। बच्चे को दें, बड़े को दें, किसी को भी दें। और ठंडी चीजों से, तली चीजों से और जो जंक फास्ट फूड वगैरह है उनसे परहेज करें। अल्लाह हाफिज, दुआओं में याद रखें।